अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं वीडियो जो बनाने जा रहा हूँ वो तो मुझे ये है कि ख़ुद वीडियो देख के किसी की तो अब रहने नहीं हुआ, तो मैं इसलिए ये आज की सेकंड वीडियो बना रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, कल से मैं देख रहा हूँ यूट्यूब पे, जैसा कि कुछ लोग बड़े जो ब्रीडर हैं, कुछ इस या यूट्यूबर टाइप हैं, तो ज़्यादातर यही वीडियो चल रही हैं, वो अपलोड हो रही हैं कि क्या जी लव बर्ड बढ़ गया जी। अब तो वाक़ई लव बर्ड बढ़ गया। तो दूसरा ये है कि मैं लव बर्ड के सेटअप ख़त्म कर रहा हूँ जी। तो ये तो फ्रेंड्स, उस तरह देखा जाए कि जो छोटे पैमाने पे जितना भी जिसने भी लव बर्ड रखा हुआ था, उनके हिसाब से वो लव बर्ड नहीं बढ़ गया, वो बंदा ही समझो बढ़ गया है, इस हिसाब से देखा जाए। क्यों? क्योंकि फ्रेंड्स, अभी दाना के हिसाब मैं किसी की क्या मिसाल दूँ, अपने हिसाब आपको देता हूँ। आज कैलकुलेशन करके देता हूँ। मेरे पास सारे मिक्स फिशर वगैरह डाल के, सारे अल्बाइनो वगैरह डाल के 30 पेयर लगे हुए हैं। अगर डेली की उनकी सीड मिक्स की कॉस्ट देखी जाए, तो मेरे 2-2.5 किलो दाना वो खाते हैं। 2-2.5 किलो दाना 400-500 रुपये का इस टाइम बनता है। और अगर एक्स्ट्रा आपके साथ आमदन ना हो, तो ये 15,000 का तो मंथली आपका दाना ही बन जाता है। तो फिर इनको आपने अभी इस गर्मी के सीज़न में टेम्परेचर इनका मेंटेन करने के लिए भी बहुत कुछ करना होता है। इलेक्ट्रोलाइट देने होते हैं, ग्रीन फूड में, उसके बाद दालों वाला ग्रीन फूड, तो इस तरह सॉफ्ट फूड वगैरह देने पड़ते हैं। तो फ़ैन हो गया, कूलर वगैरह का भी अरेंज करना पड़ता है। तो फ्रेंड, उस हिसाब से इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये जो कह रहे हैं कि लव बर्ड बढ़ गया, बड़ा लव बर्ड नहीं है, बर्ड जो छोटा ब्रीडर है वो बढ़ गया। बड़ों को तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, उन्होंने तो पहले कमाइयाँ इतनी कर ली हुई हैं कि जिनके लिए टेंशन ही कोई नहीं है। क्योंकि इसमें से इतना कुछ वो कमा के बना चुके हैं कि उनके लिए 6 महीने, साल या 2 साल खिलाना इनके लिए कोई मसला परेशानी नहीं है। लेकिन वो भी इस टाइम रो रहे हैं। हँसी तो इस बात पे आती है कि वो भी इस टाइम जो है ना, जो भी जान छुड़ाने वाली कर रहे हैं और वो रो रहे हैं। अब ये पता नहीं क्या सिलसिला, क्या चक्कर क्या चल रहा है, कि ये चक्कर सारा क्या है। अभी सबसे पहले जो बढ़ने वाली बात है, जैसे आज ट्रेंडिंग में ये काम चल रहा है, तो सबसे पहले तो उस हिसाब से देखा जाए तो वो बजी जो था, बजरी जिसे हम बोलते हैं आम ज़बान में, वो बढ़ गया था। 200-250 रुपये पे वो आ गया था। तो उसके बाद अब देखा जाए कि बर्ड जितने भी हैं वो सारे ही बढ़े हुए हैं इस हिसाब से देखा जाए तो। खाली लव बर्ड नहीं बढ़ा है, बाकी बाकी ये है कि फ्रेंड्स, वही बात आती है किस किस की बंदा सुने और किस किस की बात पे अमल करे। बस करें वही जो अपना दिल जिस पे मुतमईन हो। बाकी मैंने आपको पहले भी मशवरा यही दिया था कि कोशिश यही करें, आप जो महंगे बर्ड्स हैं उनको बचाई रखें। तो जो इसके साथ आपके पास जो सस्ते बर्ड्स हैं, रेट तो वैसे भी डाउन हुए हुए हैं, तो मसले वाली बात नहीं है। दाना पानी तो आप पूरा करना है ना आपने। इनको जो महंगे वाले उनको भी तो खिलाना पिलाना आपने है। तो उस हिसाब से आप सस्ते वाले बर्ड्स जो हैं वो आप निकालते जाएँ, तो फिर इंशाल्लाह कुछ भी नहीं होगा। आपके अल्लाह बेहतर करेगा। बाकी जो नज़र यही आ रहा है कि इस दफ़ा जो लव बर्ड का ये जो नेक्स्ट सीज़न है, वो भी जो है वो तकरीबन कहते हैं रेटों के हिसाब से बड़ा ही रहेगा। तो ये साल 1.5 साल जो है आपको ये पीक काटनी पड़ेगी। फिर जाके नेक्स्ट जो है ये लव बर्ड मुल्क में से अगर कम हो गया, निकल गया बाहर ज़्यादा, तो फिर कुछ जो ऐसे भी जान छुड़ा के निकल रहे हैं, ऐसे बंदे भी बीच में से जो जल्दी-जल्दी और तेज़ी वाले हैं, जिनको ज़्यादा ही कोई लव बर्ड को मारने का शौक है, वो जो है निकल जाएँगे। तो फिर ये है कि लव बर्ड के रेट ठीक होंगे, लेकिन इसमें हो सकता है साल डेढ़ 2 साल लग ही जाएँ। तो बाकी शौकिया तौर पे मैंने पहले भी आपको कहा था कि मुझे तो लव बर्ड रखने का मज़ा ही अभी आ रहा है, कि क्योंकि अभी तो मेरे पास कमर्शियल हिसाब से लव बर्ड हुए हैं। तो जब तक अल्लाह ने हिम्मत दी, तो कोशिश करेंगे इनको खिलाएँ-पिलाएँगे, रख ही रखेंगे। तो रेट की बात की देखें जाएगी बस। तो फ्रेंड्स, आज के लिए यही वीडियो थी, बस रहने नहीं हुआ तो आज दूसरी वीडियो बना दी। तो मिलते हैं फिर किसी न्यू नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।